بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله، ما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. سورة البقرة کی یہ آیت کریمہ 136 اور برابر یہ آیت کریمہ یہود و نصارہ سے متعلق چل رہی ہے، اور اولین اس کے مخاطب یہود و نصارہ ہیں جنہوں نے مدینہ کے مسلمانوں کو یہ کوشش کی تھی بہکانے کی، اور انہوں نے کہا تھا اس آیت سے پہلے کی آیت کریمہ 135 میں، وَقَالُوا كُونُوا هُودَنَا وَنَصَارَا، انہوں نے مسلمانوں سے کہا تھا کہ تم یہودی بن جاؤ یا نصرانی بن جاؤ. یہودیوں نے یہ نہیں کہا کہ نصرانی بن جاؤ، یہودیوں نے کہا کہ یہودی بن جاؤ، اور نصرانیوں نے کہا کہ نصرانی بن جاؤ، کیونکہ یہودی نصرانیت کو کوئی مذہب ہی نہیں سمجھتے. وہ عیسائیت کا انکار کرتے ہیں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا انکار کرتے ہیں، اور انجیل کا بھی انکار کرتے ہیں، اور ویسے ہی نصرانی ہیں. نصرانی توریت کا انکار کرتے ہیں، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا انکار کرتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کی کاٹ میں ہیں. تو یہودیوں نے یہودی مذہب کی دعوت دی نئے مسلمانوں کو، بھولے بھالے مسلمانوں کو، اور نئے نئے جو مسلمان ہوئے تھے ان لوگوں کو یہ ورغلانے لگے کہ تم جس نبی پر، نئے نبی پر ایمان لائے ہو، ان کی حقیقت نہیں ہے. ہم پرانی قوم ہیں، ہمارے پاس بہت پہلے سے نبی آتے ہیں، ہم توریت کے ماننے والے ہیں، ہم کو بھی کتاب دی گئی، ہماری بات مانو. اور اس کے یہ دلائل ہیں، حق دین تو دین یہودیت ہے، ایسے ہی نصرانی لوگ کہنے لگے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے جواب میں، ان کے رد میں یہ کہا مسلمانوں کو کہ اے مسلمانوں، تم کہو کہ ہم دین ابراہیمی پر ایمان لاتے ہیں، دین ابراہیمی پر ایمان لاتے ہیں، کیونکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مشرک نہیں تھے. ہم دیکھتے ہیں کہ تمہارے دین میں شرک ہے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تم لوگ ابن اللہ کہتے ہو، شرک اکبر. اور یہودیوں سے کہا کہ تم عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا، یہ بھی کھلا اور بہت بڑا شرک ہے. لہذا تم دونوں کے پاس بھی خرابی ہے، ہم سیدھا ملت ابراہیمی کو مانتے ہیں جس میں کوئی اختلاف نہیں، اور ہر مذہب اپنی نسبت ان سے کرتا ہے، چاہے یہودی ہو نصرانی، ہم وہاں سے اپنی نسبت جوڑتے ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک اور رد نازل فرمایا، ایک اور جواب دیا، کہا قولوا آمنا باللہ، اے مسلمانوں تم یہود و نصارہ سے کہو کہ ہم نے ایمان لایا اللہ پر. آمنا باللہ، سب سے پہلے تو اللہ پر. وما انزل الینا، اور جو کچھ اللہ کے پاس سے نازل ہوتا ہے ہم اس پر ایمان لاتے ہیں. جو کچھ اللہ کے پاس سے نازل ہے، چاہے وہ ابراہیم کے پاس نازل ہو، چاہے وہ آدم کے پاس نازل ہو، چاہے وہ نوح کے پاس نازل ہو، چاہے وہ موسیٰ کے پاس نازل ہو، چاہے عیسیٰ کے پاس نازل ہو، چاہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ہر اس چیز پر، ہر اس حرف پر، ایک ایک بات پر ایمان لاتے ہیں جو اللہ کے پاس سے نازل ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اللہ پر ایمان لایا. اس کے بعد کہا وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط، اور جو کچھ نازل ہوتا ہے ابراہیم کے پاس، اسماعیل کے پاس، اسحاق کے پاس، یعقوب کے پاس، اور اسباط کے پاس. اسباط یعنی ایک بڑی جماعت کو کہتے ہیں، سبط یعنی عرب کے 12 بڑے قبیلے تھے. اس کی طرف اشارہ ہے کہ ہر قبیلے میں جو نبی آئے، ہر قبیلے میں جو نبی آئے، ہم ہر اس نبی کی بات پر ایمان لاتے ہیں جو بات نبی پر اللہ نے نازل کی، یعنی کہ کسی نبی کو ہم نہیں چھوڑتے، ہر نبی کی بات پر ایمان لاتے ہیں.
कितने अंबिया हैं। हजरत अबू दर अल गिफारी रजी अल्लाह तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अल्लाह के रसूल, रसूल कितने अल्लाह ने भेजे रसूल? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया 350 के आसपास। और पूछा कम अंबिया कितने आए? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया 24,100। 1,24,000 से जायद अंबिया आए। इस रिवायत में थोड़ा सा ज़ौफ है लेकिन एक अंदाजे के मुताबिक कसीर तादाद में अंबिया आए, कसीर तादाद में रसूल आए। हम हर रसूल की बात पर ईमान, हर रसूल को मानते हैं, हर नबी की बात पर ईमान लाते हैं, हर नबी को मानते हैं। और रसूलों में हम फिरके नहीं करते, तफरीक नहीं करते, रसूलों में हम फिरके नहीं करते कि इनको माना इनको नहीं माना, इनको छोटा किया उनको बड़ा किया, इनकी ये बात ले ली उनकी वो बात छोड़ दी। जिस तरह आज मुसलमानों के दरमियान में बड़े अफसोस के साथ ये मामला और मामला पाया जाता है कि फला इमाम को माना फला को नहीं माना। एक इमाम को मानेगा तो सारे इमामों का रद हो जाएगा। लेकिन सही बात क्या है? हम दीन इस्लाम की खिदमत करने वाले हर इमाम को मानते हैं, हर इमाम की सुनते हैं। लेकिन जब किसी इमाम की बात किताब व सुन्नत से टकराती मालूम हुई उनके उज्र की वजह से या उनके उस मसले में इल्म ना होने की वजह से या उन तक हदीस न पहुंचने की वजह से, उन तक हदीस न पहुंचने तो हम उनको माजूर समझते हैं और उनकी बात को पूरे एहतराम के साथ रख करके वो बात लेते हैं जो किताब व सुन्नत के करीब हो। हर इमाम को मानना चाहिए। एक इमाम की तकलीद या एक इमाम को मानने का हुक्म किसने दिया? कि अल्लाह ने दिया या रसूलुल्लाह ने दिया या सहाबा ने दिया या ताबईन ने दिया? सब के सब जो दीन इस्लाम की खिदमत करने वाले हैं वो हमारे मुहसिनीन हैं, उम्मत के सबसे बड़े खैरखाए। और हम ये कहें कि एक को मानो फला की खिदमतों को छोड़ दो, ये तो बड़ा जुल्म है, बड़ी नाइंसाफी है। हर इमाम की बात सोने से लिखी जाने वाली है लेकिन वो बात हमारी अमली जिंदगी में होगी जो बात के किताब व सुन्नत के मुआफिक हो। क्योंकि इंसान बशर है, अंबिया के अलावा कोई मासूम नहीं है, उनसे खताएं और गलतियां होती हैं लेकिन हम ये उम्मीद रखते हैं कि उनकी गलतियों पर भी अल्लाह उनको अजर देगा। लेकिन हम उनकी गलतियों को दोहराएंगे नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मुज्तहिद जब किसी मसले में इज्तिहाद करता है और अगर वो गलत भी करता है तो अल्लाह उसको एक अजर जरूर देता है, और अगर वो अपने इल्म की रोशनी में इज्तिहाद करते हुए सही मसला बतलाता है अल्लाह उसको दुगना डबल दो अजर देते हैं। तो मासूम सिर्फ अंबिया है, अंबिया के अलावा कोई इमाम मासूम नहीं, उनसे गलतियां होती हैं। हमको मुकल्लफ किया गया है कि हम हर एक की बात को जहां तक हो सके किताब व सुन्नत पर परखने की कोशिश करें। बहरहाल इस आयत में भी यही पैगाम दिया गया है कि सारे नबियों को मानो, सारे नबियों की बातों को मानो जो बातें अल्लाह के पास से नाजिल होती है। ला नुफर्रिकु बैन वमा ऊतिया मूसा व ईसा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन मुसलमानों से कहलवा रहे हैं कि हम उस चीज पर भी ईमान लाते हैं जो अता किया गया मूसा व ईसा को। इस आयत करीमा में एक बलागती नुक्ता है। देखो आयत शुरू हो रही वमा उन्ज़िर इलैना वमा उन्ज़िर इला इब्राहिम, जो नाजिल हुआ हमारे पास और जो नाजिल हुआ इब्राहिम व इसहाक के पास। उसके बाद फिर मूसा और ईसा का नाम आया तो वहां पर फिर उन्ज़िला नहीं कहा गया, क्योंकि बार बार उन्ज़िला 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 अगर कहा जाता तो यह बलागत के खिलाफ होता, पढ़ने में आदमी के कानों को अच्छा नहीं लगता। और यह कुरान मजीद ऐसा है कि इसकी तरतीब, इसके अल्फाज बड़े नपे तुले जचे तुले हैं कि आदमी को सुनने में उकताहट ना हो। तो दो मरतबा उन्ज़िला गुजर गया तो अब मूसा और ईसा की बात आई तो वमा उन्ज़िला मूसा व ईसा नहीं कहा गया, वमा ऊतिया मूसा व ईसा, कि जो कुछ दिया गया मूसा व ईसा को। और ऊतिया सिर्फ एक बार कहा गया, वमा ऊतिया मूसा वमा ऊतिया ईसा नहीं कहा गया, दो बार ऊतिया नहीं, एक ही बार, क्योंकि जो मूसा को दिया गया वही ईसा को भी दिया गया। बल्कि यहां पर भी एक नुक्ता है कि मूसा अलैहिस्सलाम की जो शरीयत है वही शरीयत ईसा अलैहिस्सलाम की भी थी, यानी
ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम की रिसालत को आगे बढ़ाने के लिए आए। वही रिसालत थी, वही शरीयत थी, लेकिन चंद चीजों की कमी बेजी हज़्फ़ इसाफ़ा था, चंद चीजों। वली उहिल लकुम बादल लदी हुर्रिम अलैकुम, ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैं वही बात लेकर के आया हूं लेकिन चंद चीजों को हलाल कर रहा हूं जो तुम्हारे लिए हराम किए गए थे। तो यहां पर ऊतिया कहा गया, उनजिला नहीं कहा गया। और ऊतिया एक बार कहा गया मूसा व ईसा के ताल्लुक से, क्योंकि दोनों को एक ही चीज दी गई। वमा ऊतिया नबियुन मिन रब्बिहिम, और सारे अंबिया को जो कुछ अता किया जाता है अल्लाह की तरफ से, हम हर उस बात पर ईमान लाते हैं। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिनहुम, हम नबियों में से किसी एक के दरमियान में फर्क नहीं करते। वनहनु लहु मुस्लिमून, और हकीकत में हम सब अल्लाह के फरमा बरदार हैं। अल्लाह की चलेगी, अल्लाह की हुक्मरानी हमारे ऊपर चलेगी, किसी मसलक व मजहब की नहीं, अल्लाह की हुक्मरानी हमारे ऊपर चलेगी। वनहनु लहु मुस्लिमून, हम अल्लाह के मुतीउ फरमा बरदार हैं। यही आयत करीमा कुरान मजीद में कई जगह में आपको मिलेगी, जैसे आमन रसूल बिमा उन्ज़िल इलैहि मिन रब्बी, आमन रसूल बिमा उन्ज़िल इलैहि मिन रब्बी वल मुमिनून, के अल्लाह के पास जो नाजिल होता है उस पर रसूल भी ईमान लाते हैं और मोमिनीन भी ईमान लाते हैं। कुल्लुन मन आमना बिल्लाहि वमा उन्ज़िल इलैना वमा उन्ज़िल कुल्लुन आमना बिल्लाहि वमा उन्ज़िल अला इब्राहीम कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकातिहि जकुल्लाह كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله, अल्लाह की किताबों पर, रसूलों पर, हर चीज पर हम ईमान लाते हैं। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिनहुम, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रसूलिही, अल्लाह के रसूलों में से किसी के दरमियान में हम फर्क नहीं करते। इसी तरह एक और आयत करीमा है, इन الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا, कि जो लोग अल्लाह और उसके रसूल का कुफ्र करते हैं वो लोग चाहते हैं कि रसूलों के दरमियान में फर्क करें। يريدون ان يفرقوا بين الله ورسله, वो फर्क करना चाहते हैं, हम फर्क नहीं करते। और हम वो लोग चाहते हैं कि बास बातों को ले, बास बातों को छोड़ें। तो ये बड़ी गुमराही है कि रसूलों के दरमियान में फर्क करना। ये जबरदस्त रद्द किया गया यहूद नसारा पर कि तुम जो रसूलों के दरमियान में फर्क कर रहे हो ये ऐबदार बात है, मायूब बात है। हर रसूल को मानना चाहिए, हर रसूल की बात को मानना चाहिए, क्योंकि वो अल्लाह के पास से नाजिल हो। ये चंद बातें इस आयत करीमा में हमें मिलती हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को अल्लाह ताला के अहकाम पर चलने की तौफीक।